नमस्ते मित्रों, भाइयों बहनों। आज आपके सामने कैसे कोरोना से या जो कोविड-19 कहते हैं या वायरस है या फ्लू संबंधी जो रोग है, जिसको हम चीनी वायरस कह सकते हैं, वुहान वायरस कह सकते हैं या बायोलॉजिकल वायरस कह सकते हैं, वेपन कह सकते हैं, उससे अपने आप को कैसे सुरक्षित रखना है। इसके लिए मुख्यतः 6 काम करने हैं। ये 6 काम कौन कौन से हैं अब आपको मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए, बेस्ट डिफेंस इज ऑफेंस। सीधा सीधा हिसाब है, आप डर के भाग नहीं सकते और भागने से आप बचेंगे नहीं। आने वाले समय में मैं जो अनुमान लगा रहा हूँ और सुन रहा हूँ, 8-10 सालों में दुनिया की आबादी 3 अरब होने जा रही है, बहुत कम होने जा रही है। जिनका भी जीवन अप्राकृतिक है, जो प्रकृति से दूर हैं, सिर्फ धन कमाने के लिए जीवन को ताक पे रखे हुए हैं, उटपटांग खाते पीते हैं, लापरवाह हैं, दिमाग विचारों के कचरे से भरा हुआ है, अशांत, वह बहुत मुश्किल है उनका बचना। वह बच न सकेंगे इस झटके में। लेकिन यदि कुछ उपाय किया जाए तो ये बच सकते हैं, हमारा देश ठीक हो सकता है। देखिए, जिस देश की आबादी अधिक होगी, नुकसान भी अधिक होगा, लाभ अधिक होगा तो हानि अधिक होगी। यही व्यापार का भी नियम है। जहां इनकम अधिक होता है तो नुकसान भी अधिक हो सकता है। तो आइए वो 6 काम कौन कौन से हैं समझ लेते हैं। सबसे पहला, 1-2 घंटे योगाभ्यास, वॉकिंग करना, जॉगिंग करना, धूप हवा के संपर्क में रहना बहुत जरूरी है। कुछ भी करो, उछल कूद मचाओ, सीढ़ियां चढ़ो, छत पे जाके बैठ के धूप सेवन करो, लंबी सांस भरो, कुछ करो, बस प्रकृति शरण में रहो। रात को भी 1 घंटा खुले आसमान के नीचे बैठो, सो। पहला काम योगाभ्यास करो। दूसरा काम इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आहार को सुधारो। आहार पे मैं 1-2 मिनट बोलना चाहूंगा। देखिए, रोगों की अवस्था में खाना खाना ही नहीं, और यदि कोई रोगी है नहीं तो उनको फटाफट क्या करना चाहिए इस सीजन में अभी, कि अपने आहार को शिफ्ट कर लें, स्विचिंग कर लें। स्विचिंग कैसे करें कि नेचुरल डाइट पे आ जाए, कच्चे भोजन पे आ जाए, अपक्व आहार पे आ जाए या प्राकृतिक भोजन पे आ जाए। ज्यादा से ज्यादा फल खाना, सलाद खाना, कोई जूस अगर डेली पी सकते हैं बहुत अच्छा है। बेशक वो पत्तों का जूस क्यों ना हो, मौसमी अनार का जूस, घिया टमाटर का जूस क्यों ना। काढ़ा बना के पी सकते हैं, अजवाइन, सौंफ, धनिया, जीरा, दालचीनी, अर्जुन, विजयसार, कुछ भी काढ़ा जरूर पी लें आप, बहुत फायदा। कोई पत्ते का जूस पी सकते हैं, पालक, मेथी, धनिया, पुदीना, आंवला, एलोवेरा, गिलोय, नीम, तुलसी, करी पत्ता, बंद गोभी का पत्ता, कुछ भी आप पत्ता अगर रगड़ के पी सकते हो, अति उत्तम है। कुछ नहीं तो बेल, आम, नीम, जामुन के पत्ते पी। इसके अलावे यदि आप बेलगिरी का शरबत, नारियल पानी, गन्ने का जूस वगैरह ले सकते हैं, अति उत्तम। हर्बल चाय पी सकते हैं, अति उत्तम। सूप बना के पी सकते हैं, बहुत अच्छा। नारियल का दूध पिए, बहुत अच्छा। लेकिन दूध और दूध से बने पदार्थ जो वायरस को अट्रैक्ट कर देगा, इसमें पस सेल्स होते हैं, कैसीन प्रोटीन होता है, वह आपको त्यागना पड़ेगा। हाँ, उस घी का हवन कर दो, उस दूध को भगवान भोलेनाथ पे चढ़ा दो, वहां पे ऊर्जा का केंद्र तैयार होता है। एक विज्ञान है, शिवलिंग पे दूध चढ़ाने से ऊर्जा का एक ऑरा तैयार होता है, एक आभा मंडल, जो कि बड़ा ही गजब का वहां पे स्वास्थ्य संबंधी आपको लाभ देता है या फिर शांति देता है। और घी के उपयोग यह है कि हवन कर दो, घी का दीपक जलाओ। लेकिन अभी थोड़े दिन के लिए दूध घी आपको त्यागना पड़ेगा, क्योंकि वो वायरस को अट्रैक्ट करता है। इसके अलावा लहसुन, हल्दी, अदरक, नींबू, तुलसी, काली मिर्च, ये सब जरूर सेवन करो। लौंग, फिटकिरी जरूर सेवन करो। ये तो हो गया आहार के ऊपर। आहार, नेचुरल डाइट, आयुर्वेद में आप पुनर्नवा, भूमि आंवला, मकोई पी सकते हैं, अभियारिष्ट ले सकते हैं, कुमारी आसब ले सकते हैं। कुछ नहीं तो कुछ ज्वरनाशक बटी ले लें, सर्वकल्प क्वाथ ले लें, कायाकल्प क्वाथ ले लें, स्वासारी क्वाथ ले लें। कोई न कोई काढ़ा वगैरह आप आयुर्वेद में अलग से सेवन कर सकते हैं। अब आ जाते हैं कि और अगला क्या करना चाहिए। 2 काम और करें।
पहला तो उपवास, हर सप्ताह एक दिन का उपवास जरूर रखें। उपवास से क्या होता है कि शरीर के जो विषैले पदार्थ हैं वह शरीर के ही सेल उसको खा जाते हैं, ऑटोफेजी हो जाता है। ऑटोफेजी सिस्टम ऑन हो जाता है तो बड़े बड़े रोगों को मार देता है। लंघनम परमो से, उपवास से बड़े बड़े रोगों को हराया जा सकता है, मारा जा सकता है, कैंसर तक को भी, HIV जैसे रोगों को भी, कैसे भी अस्थमा, दमा या टीबी क्यों ना हो गया। तो उपवास सप्ताह में एक जरूर रखें और 6 दिन जो भोजन करते हैं उस भोजन में 2 ही बार भोजन करना है, कम से कम भोजन करना है। अधिक भोजन से शरीर का खून ज्यादा इंगेज होगा उसको पचाने में और रोग बढ़ेंगे। कम भोजन करना है। एक दिन उपवास, पानी और जूस पे, कुछ भी नहीं खाने, सिर्फ पानी, जूस, थोड़ा बहुत काढ़ा वाढ़ा ले लें। अब नेक्स्ट आइए, हवन यज्ञ, हफ्ता में नहीं तो 2 हफ्ते में जरूर, या कुछ नहीं, मैं कहता हूँ रोज जो घी आप खा रहे हो ना, थोड़े दिन घी को बंद करके उससे हवन यज्ञ शुरू करो घर में। सुबह या शाम एक टाइम या दोनों टाइम संभव हो तो घी का दिया तो जलाओ ही, और थोड़ा सा गुग्गुल, आम की संविधा रख के गायत्री मंत्र पढ़ के 20-21 बार आप हवन कर लो। 5 से 10 मिनट लगते हैं, ज्यादा विधि विधान नहीं करने, तो भी आपका कल्याण हो सकता है। यह 5-6 काम है। पहला काम है 1 घंटा 2 घंटा योगाभ्यास करना, मेहनत कर, धूप में पसीना निकालो। दूसरा, आहार विज्ञान का ध्यान रखें। तीसरा, आयुर्वेद की शरण में आए। नेक्स्ट जो मैं भूल गया, छोड़ दिया, अभी लास्ट छठा पे आता हूं। हवन यज्ञ, उपवास बता दिया। छठा, प्राकृतिक चिकित्सा, प्रकृतिक शरण में जाओ। कभी पीपल के वृक्ष के नीचे बैठे, कभी पानी में थोड़ी देर खड़े हो बैठे, कभी धूप में बैठे, कभी हवा में बैठे, कभी मिट्टी पे लेटे, प्रकृतिक शरण जाए। कभी पानी पी उल्टी कर दें, कुंजल कर लें, कभी रबर नाक में डाल के नेती कर लें, छींक मार लें। ये सब प्राकृतिक उपचार हैं। प्रकृति के शरण में सारे सेहत है। प्रकृति का उपचार अद्भुत है। मिट्टी, पानी, धूप, हवा से सारे रोग भगाइए। नेचुरोपैथी को अपना के जीवन सुखी बनाए। मेरे आसपास हैं, वो मेरे पास आए, मैं बताता हूँ कैसे प्रकृति के शरण जाना। आप घर में बहुत कुछ कर सकते हैं। बर्फ की सिकाई कर सकते हैं, तेल मालिश कर सकते हैं, थोड़ी देर आंख बंद करके बैठे और सर पे कहीं से झरने से हल्का सा बूंद बूंद करके पानी टपकाएं, अद्भुत लाभकारी होता है। किसी विशेष भाग को, पेट या छाती के भाग को कहीं डुबो के रख सकते हैं पानी में, या फिर गीला तौलिया लपेट सकते हैं। ये सब नेचुरोपैथी है। 6 काम हो गया, योग, आयुर्वेद, नेचुरोपैथी, भोजन, हवन यज्ञ और उपवास। ये 6 काम कीजिए, सारे रोग मिट जाएंगे और आप सी द रिजल्ट विद इन 1 वीक, 1 सप्ताह के अंदर अपने सेहत में सुधार देखिए। गेहूं वाली चीजें बहुत कम कीजिए, रिफाइंड तेल, पैक्ड फूड को पैक ही रहने दो। जो पैक हो गया उसको खोलना मत, नहीं तो आपका सेहत बर्बाद कर देगा। ताजा बना के खाइए, उबली हुई सब्जी, नॉर्मल काला नमक और हल्का सा धनिया मिर्च छिड़क के खाएं। 1 प्याज का सेवन करें और दातून से मुंह अगर साफ कर सके दांत तो अद्भुत है, लाभकारी। इस समय सब घर में बैठे हुए ज्यादातर लोग, ये बड़ा गजब का है। दातून से मुंह साफ करें, नींबू से नहाएं, नींबू का रस निचोड़ के नहाएं, आंवले के पाउडर से नहाएं, बेमतलब साबुन वगैरह यूज ना करें। यही है आपके लिए आज का सेहत संदेश। आप करके देखें और अपने फेफड़ों में, अपने खून में, लीवर, किडनी, आंतों में, अपने हार्ट में, श्वास प्रणाली में उसका रिजल्ट देखें 7 से 10 दिन के अंदर ही। सी द रिजल्ट आफ्टर अंडरगोइंग दिस काइंड ऑफ ट्रीटमेंट। थैंक यू, धन्यवाद। ओम जय हिंद, भारत माता की जय, आपका कल्याण हो।